बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गर्मियां दे मौसम विच शदीद गर्मी की वजह नाल बहुत सारे परिंदे जानवर पानी की वजह नाल मर जाते हैं। लिहाजा सानू चाहिए है कि अपने घर विच मकाना की छत या जिथे दरख्त ने उन्हां दरख्तां दे थले मतलब ये कि पानी का और दाने का बंदोबस्त करना चाहिए। ये बहुत बड़ा सदका जारी है। लिहाजा असी तुहानू एक बना के ना जी बनाया गया जिस दे विच चिड़ियां वास्ते, कावां वास्ते, लालड़ियां या कोई भी परिंदे जिहड़े ने वो आके खुराक भी खा सकते हैं, दाने भी और पानी का बंदोबस्त किया गया। लिहाजा असी तुहानू इसनू विखाने आ प्रैक्टिकल। यह चीज़ बनी है जी। इस दे विच एक साइड ते पानी है और दूजी साइड ते दाने ने बाजरे थे और उत्ते इस वास्ते एक छत का बंदोबस्त किया गया ताकि परिंदे आसानी नाल आके बह के और सुकून नाल दाने भी खा सकन और पानी भी पी सकन। ये बहुत बड़ा सदका जारिया है और अपने रिज़्क दे इजाफे वास्ते बेहतरीन अमल भी है कि अल्लाह दी मखलूक नू दाने देना या पानी पिलाना ये बहुत बड़ा सदका जारी है। और बिलखसूस गर्मियां दे मौसम विच बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है जानवरां नू पानी दी और दाने दी। इस वास्ते अपने हर घर विच इसका बंदोबस्त करो ताकि अल्लाह ताला तुहाडे रिज़्क विच इजाफा करेगा।